जब भी मौसम बदलता है तो वायरल इन्फेक्शंस स्टार्ट हो जाते हैं। जैसे गर्मी से बरसात का मौसम आ जाए, बरसात से फिर सर्दियाँ आ जाती हैं, और ऐसे ही साथ साथ हमें या हमारे घर वालों को सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार, इस तरह की प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती हैं। दोस्तों, वातावरण में जो बदलाव आते हैं ये तो नेचुरल है, लेकिन क्या हम लोग इससे अपना बचाव नहीं कर सकते? क्यों ना हम इस वेदर चेंज को एंजॉय करें, ना ही इसको अपनी बीमारी के साथ निकालें। तो दोस्तों, इस टाइम पर बिल्कुल भी कोई लापरवाही नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, होम्योपैथी में मैं कुछ ऐसी मेडिसिन आपको बताऊंगी जो कि ये जो चेंज ऑफ वेदर से पहले ही आप जो है या इस टाइम पर जो है आप ये दवाइयाँ लेना स्टार्ट कर दें तो आप बहुत हद तक जो है इन वायरल इन्फेक्शन से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। इससे आपकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि आप ये जो सर्दी, जुकाम और बुखार की प्रॉब्लम है इससे बिल्कुल बच सकते हो। दोस्तों, आज मैं आप सभी को ऐसी ही 3 महत्वपूर्ण होम्योपैथिक मेडिसिन बताने वाली हूँ। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। इसमें सबसे पहली मेडिसिन है टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया का टिंचर। ये गिलोय से बनता है, ये गिलोय का टिंचर है। ये आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, जो कि आपको सर्दी, जुकाम और खांसी से बचाएगा। नेक्स्ट आता है ऑसिमम सैंक्टम का टिंचर। बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये तुलसी से बनता है, बहुत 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 लाभकारी है, तो इसको तो ज़रूर ज़रूर लीजिएगा। तो दोस्तों, इसके बाद थर्ड मेडिसिन आती है इन्फ्लुएंजियम 30। अब मैं आपको बताती हूँ ये दवा लेनी कैसे है, इनकी डोसेज क्या है। देखिए, जो हमारे पास 2 टिंचर्स हैं, टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया और ऑसिमम सैंक्टम, इसकी आप 20-20 ड्रॉप्स जो है दिन में 3 बार लेंगे, यानी कि 20-20 बूंदे दिन में 3 बार लेंगे, 1/4 कप पानी में डालकर। ठीक है। इसके बाद जो इन्फ्लुएंजियम 30 है, इसको आप हफ्ते में सिर्फ 1 दिन लेंगे, यानी कि जैसे कि आप संडे फिक्स कर लीजिए। संडे को आपको इन्फ्लुएंजियम 30 की सिर्फ 2 बूंदे लेनी है, 1/4 कप पानी में डालकर। दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो जो है ठीक से समझ आ गई है। आप जान चुके हैं कि कैसे आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं जब भी ये मौसम के बदलाव आ रहे हैं, इनसे जो वायरल इन्फेक्शंस हो जाते हैं उससे बचने के लिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो जो है पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और साथ ही साथ अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए जल्दी से सब्सक्राइब, और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी जरूर दबाइएगा। दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर श्वेता, और मैं होम्योपैथी हेल्थ रिलेटेड जो है वीडियोस रेगुलरली लाती रहती हूँ। फिर मिलूंगी दोस्तों एक नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। टिल देन, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड गुड लक।